भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। डिप्रेशन। हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? हाथ सारी बहन की चोट। क्या जोक मारा भाई। अरे बाप रे, मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। मतलब ये जो फिर वही बात आ जाएगी, जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब हो। अभी हमें